So any questions regarding previous lecture? No sir. प्रॉब्लम सॉल्व किए थे? यस सर किए थे, हो रहे थे सर. ओके ग्रेट. सो इन फैक्ट लास्ट टाइम वी स्टार्टेड विद द मॉडलिंग एंड वी सॉ द मॉडलिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स, मैकेनिकल ट्रांसलेशनल सिस्टम्स एंड देन वी मूव टूवर्ड्स मैकेनिकल रोटेशनल सिस्टम्स. वी हैव डिवेलप्ड differential equations and then we transformed it into Laplace transform and to get the solution using those algebraic equations and then we started talking about transfer function. What is transfer function? That is in fact the relation of output and input keeping all the initial conditions equal to zero. And in that context we started with some differential equations. We had taken the Laplace transformation and then making all the initial conditions equal to zero, we have come up with the transfer function of the system, which is TFS is equal to YFS over RFS, and that is equal to minus S plus 5 over S squared plus 6S plus 8. Now that is our transfer function because we are making all the initial conditions equal to zero. Then we looked at different responses. And we said that zero state response is in fact when all the initial conditions are zero. So in fact, you will be getting it from your transfer function. Your transfer function is YFS and YFS over RFS. And if you are interested in YFS zero state, so that would be equal to TFS multiplied with RFS. And in this particular situation, aapko is example mein, it is given that RFT is equal to 7 e raised to power minus 3t. And you can get RFS that it will be equal to 7 over S plus 3, and that would be multiplied here. So that's your zero state response in S domain. And zero input response kya hota hai? When you are considering the initial conditions. So if you are given initial conditions, if you go back to this equation, so you will be putting all these initial conditions, the values which you are taken, which you are given to you. So this portion, initially it was zero, but now that would be equal to 8. So as a result of that, YS0 input will be equal to 8 divided by this polynomial, which is called the characteristic polynomial. So 8 divided by S square plus 6S plus 8. And the complete response is in fact Y of zero state response plus Y of zero input response. This is zero state response and that's your zero input response. And alternatively, we are taking it as the natural and the forced response. And again, from the same complete response, we can get our natural and forced response. And it is, you can see from here that this one is forced response, the term coming from your input, because S plus 3 is the term coming from your input, and S plus 2 and S plus 4 is the terms coming from your characteristic polynomial. So that's your natural component, and the forced response is coming from your input. Agreed? Yes, sir. Okay. And then we did several examples and in fact these are the drill problems from your book for your zero state response, and then we did some examples for the complete response. So these are any questions regarding these problems, these drill problems which we had already solved. Any issue? No, sir. Okay, great. So let's move to sir, I have a problem. So, आपने एक question में किया था वो sir एक problem है एक question में. जी बताइए. I'm listening. Hello. सर एक क्वेश्चन में आपने वो लैप्लास इनवर्स लिया था उसमें डी वाई बाई डी टी माइनस क्वेश्चन. मेरा बेटा क्वेश्चन बताइए मुझे, ऐसे कैसे पता बताता हूँ सर. एक मिनट सर, बता रहा हूँ.
सर आप स्लाइड काइंडली पीछे करेंगे थोड़ी सी जी, पीछे कर लेते हैं। सर इससे अगला क्वेश्चन था वो वाला जिसमें वो रिस्पांस निकालने थे, नेचुरल रिस्पांस और फोर्स रिस्पांस। सर आपने कहा था लेप्लास इन्वर्स वहां पे लिया आपने, तो लेप्लास इन्वर्स लेते मुझे हैं तो वहां प्रॉब्लम पे तो बता दें, मुझे जी, जगह तो जी बताएं सर ना। यही इस यही प्रॉब्लम जी ये बोले स्लाइड किस है सर। जगह, ये जी बोले सर प्लीज। ये देखें लिखा हुआ है आपने लेप्लास इन्वर्स लिए एस ऑफ वाई ऑफ एस, जी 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 तो यहाँ जी ये कैसे आया ये नहीं समझ लगी। यहाँ पे आपने इसकी वैल्यू पुट की है या फिर कैसे आया ये इस चीज़ की नहीं समझ लगी मुझे। बेटा, ये आपने ये कैसे किया था, ये कैसे किया है? सर उसका डी वाई लाप्लास ये डी वाई निकलता बाई डी टी का लैपलास क्या होता है? है एस वाई ऑफ एस माइनस वाई ऑफ जीरो। माइनस वाई ऑफ जीरो। गुड, शाबाश। सो इट्स अ टू वे ऑपरेशन ना। लैपलास टाइम डोमेन से लैपलास में जा सकते हैं और लैपलास से टाइम डोमेन में जा सकते हैं, ठीक है ना? तो सर जी सर तो सर यहाँ यस। पे प्लस फिर अकेला डी वाई बाई डी टी नहीं आना चाहिए था इस पूरे का लाप्लास लाप्लास इनवर्स। सॉरी अगले क्वेश्चन की आप बात कर रहे हैं या इसी जगह की बात कर रहे हैं? सर इसी जगह की बात कर रहा हूँ, इसी इसी जगह की जगह बात। में तो बेटा ये सिक्स जो मल्टीप्लाई होके आ रहा है, तो ये मल्टीप्लाई नहीं होगा? नहीं सर आप मेरी बात नहीं समझे, मैं ये कह रहा हूँ कि आपने नेक्स्ट स्लाइड में एस वाई ऑफ एस का लेप्लास इनवर्स लिया है, वहाँ पे डी वाई बाई डी टी माइनस वाई ऑफ जीरो लिखा है, वो माइनस वाई ऑफ जीरो वो उसी को कैसे तो आया ला रहे वहाँ हैं पर। ना। यू आर एब्सोल्यूट ठीक है, मुझे आपका दुख समझ आ गया, गॉट इट। देखो बेटा, असल इशू क्या है, असल इशू ये है कि फोर्स रिस्पांस और नेचुरल रिस्पांस फाइंड आउट करना है, ठीक है? अब जो ट्रांसफर फंक्शन है यहां से, तो हमें जीरो इनपुट रिस्पांस, या ये कैसे फाइंड आउट करें जीरो इनपुट रिस्पांस? जीरो इनपुट रिस्पांस के लिए तो आपको इनिशियल कंडीशंस की रिक्वायरमेंट होती है, ऐसे है ना? जी सर ऐसे ही है। ठीक है, अब ट्रांसफर फंक्शन जब आपको गिवन है तो यू कैन नॉट डू इट। यहां पे आपको नहीं पता, बिकॉज इनिशियल कंडीशन जीरो करके आपने इसको ट्रांसफर फंक्शन फाइंड आउट कर लिया। अब आप जीरो स्टेट रिस्पॉन्स तो यहां से फाइंड आउट कर सकते हैं, बट व्हाट अबाउट जीरो इनपुट रिस्पॉन्स? ये उसके लिए हम कर रहे हैं। सो व्हाट यू डिड, टी एफ एस इज इक्वल टू वाई एफ एस ओवर आर एफ एस एंड दैट्स इक्वल टू द ट्रांसफर फंक्शन। सो मैंने सिर्फ ये टर्म्स लिख दी हैं, मल्टीप्लाई किया है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की है, एंड दैट इज एस वाई एफ एस प्लस थ्री वाई एफ एस इज इक्वल टू फोर आर एफ एस। ये स्टेप यहां तक क्लियर है? जी सर यहाँ तक क्लियर है। यहां तक क्लियर है? अब देखिए, एस वाई एफ एस जो है, अगर ये टर्म आई हुई है एस वाई एफ एस, इस बात का मतलब ये है कि अगर मैं इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म में जाऊं तो ये डी वाई बाई डी टी से आई हुई है ना। अच्छा, मैं आपका दुख समझ गया हूं, मेरा ख्याल है ये टर्म यहां पे नहीं होगी, यू आर राइट, क्योंकि आगे आ जाएगी ना। मेरा ख्याल है ये गलती से हमने लिख लिया है, डी डी टी बाय ऑफ वाई एफ टी एंड दैट वुड बी प्लस थ्री वाई एफ टी दैट्स इक्वल टू फोर आर एफ टी। अब जब हम इसका दोबारा से लैपलास ट्रांसफॉर्म लेंगे तो इन दैट केस, अब ये रिस्टोर कर रहे हैं हम अपनी इनिशियल कंडीशन को, तो ये आपके पास आ गई। मेरी बात समझ में आई है आपको? जी सर अभी समझ आ गई है, मैं वही कह चलो रहा था यहाँ पे वाई ऑफ जीरो मतलब। बाबा, ठीक है ठीक है, आपकी बात ठीक थी, बिल्कुल ठीक थी आपकी बात। सो जब आप लैपलास डोमेन से आ रहे हैं तो आप वो नहीं लिखेंगे, यू आर एब्सोल्युटली राइट, यहाँ पे भी ये नहीं होगा, यू आर राइट, क्योंकि आगे जाके उसने इनकॉर्पोरेट हो जाना है, ठीक है? जी सर ठीक हो गया। ओके, ग्रेट ग्रेट, चलें जी। थैंक यू फॉर पॉइंटिंग आउट। ओके, सो लेट्स डू दिस प्रॉब्लम एज वेल। अब ये प्रॉब्लम आप मुझे सॉल्व करवाएंगे, ठीक है? क्या करना चाहिए?
सबसे पहले ये बताएं कि आरएफएस क्या है. 1 by s. RFS is equal to 1 by s. ठीक है, ये मसला तो हल हो गया. Now what we should do? This is equal to YFS divided by RFS, and that's equal to s minus 5 divided by s plus 1, s plus 2, and if we are interested in y 0 state of s, and that's equal to what? That's equal to s minus 5 divided by s, s plus 1, s plus 2. ठीक है जी, agreed? Yes sir. Okay, so yes, you will be doing. जी जी, कोई confusion किसी भी जगह पे हो तो please ask. So just partial fraction करनी है अब आपने. So as a result of that, it is in fact equal to minus 5 over 2s. यानी a की value जो है वो minus 5 over 2 है, b की value जो है that is equal to 6, और c की value जो है minus 7 over 2. Okay? So that would be plus 6 over s plus 1 minus 7 over 2 into s plus 2. जी जनाब, अगर मैं टाइम डोमेन में जाना चाहूं. जी, एनी वॉलंटियर? माइनस फाइव बाई टू. जी आगे, यू ऑफ टी लिखें या ना लिखें डजंट मेक एनी डिफरेंस. जी, प्लस सिक्स ई की पावर माइनस टी. गुड. माइनस सेवन बाई टू ई की पावर माइनस टू टी. ई रेज़ टू पावर माइनस टू टी. सो दैट्स योर जीरो स्टेट रिस्पॉन्स. ठीक है, और जीरो इनपुट रिस्पॉन्स के लिए क्या करना होगा? We should have the initial conditions. We should have the initial conditions. और initial condition के लिए अब मुझे क्या करना चाहिए? So I have Laplace inverse लेना पड़ेगा. I have y of s divided by r of s, and that's equal to s minus 5 divided by s square plus 3s plus 2. S square plus 3s plus 2. So y of s, this is s square y of s plus 3 of s y of s plus 2 y of s, and that's equal to s minus, sorry, s r of s minus 5 r of s. Okay, kya karna chahiye yahan pe? इनवर्स लैपलास ले लेते हैं. क्या वैल्यूज आएंगी? डी स्क्वायर वाई ऑफ टी ओवर डी टी स्क्वायर. डी स्क्वायर वाई ऑफ टी बाय डी टी स्क्वायर माइनस, सॉरी, ठीक है, बस ये ठीक हो गया. प्लस थ्री डी वाई बाय डी टी. डी वाई बाय डी टी, ठीक. Plus y of t, and that's equal to d dt of r of t minus 5 r. Agreed? जी सर. अगेन लैपलास डोमेन में अगर हम जाते हैं, असल चीज यह है दैट यू मस्ट बी कन्विंस्ड व्हाई वी आर डूइंग इट. Because I'm interested in y zero input response, and y zero input response demands कि मुझे initial conditions चाहिए. Transfer function में मुझे initial conditions कहीं नजर नहीं आ रही हैं. So that's why I'm moving to time domain, and then from time domain to Laplace domain में मैं जब जाऊँगा तो मुझे initial conditions मिल जाएंगी. So let's solve this. So that would be s square y of s
वही टर्म मुझे मिल गई है, बट दिस टाइम एस वाई एफ जीरो माइनस वाई बार एफ जीरो जो है मेरे पास एक्स्ट्रा टर्म्स आ गई, ये इनिशियल कंडीशन के साथ एसोसिएटेड है, प्लस थ्री क्या आ जाएगी टर्म, एस वाई ऑफ एस माइनस वाई एफ जीरो, वाई एफ एस माइनस वाई एफ जीरो, अब ये इनिशियल कंडीशन वाली टर्म आ गई, प्लस टू वाई एफ एस एंड दैट्स इक्वल टू, यहां पे क्या सिचुएशन है, दैट इज एस आर एफ एस आर ऑफ एस माइनस माइनस आर ऑफ जीरो, आर ऑफ जीरो माइनस फाइव आर ऑफ एस, ठीक हो गया। सो अब देखिए ट्रांसफर फंक्शन वाली सारी टर्म्स जो है मुझे मिल रही हैं उसी तरह से, लेट्स डू इट, वाई एफ एस की टर्म्स अगर हम मैं अलग करूं तो दैट वुड बी एस स्क्वायर माइनस प्लस थ्री एस प्लस टू, द करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल ये आप देख सकते हैं दैट्स देयर, उसके बाद माइनस फाइव वाई एफ जीरो माइनस वाई बार एफ जीरो, यहां से मैं प्लस आर एफ जीरो ये वाली इनिशियल कंडीशन वाली टर्म्स अलग कर लेता हूं, और फिर उसके बाद इज इक्वल टू आर एफ एस की अगर हम टर्म्स देखें तो दैट इज एस माइनस फाइव, यहां पे एक टर्म शायद मैंने मिस भी किया है, माइनस थ्री वाई एफ जीरो एंड प्लस आर एफ जीरो, एंड फाइनली वाई एफ एस विल बी इक्वल टू, सर इसमें जी जी बोले सर, रेड लाइन के बाद जब आपने ये लैप्लास इनवर्स लिया है तो आपने वो जो है उसके बाद लैप्लास आपने दोबारा लिया है तो इक्वेशंस तो आपस में मैच ही नहीं कर रही, मैच कर रही है ना, मतलब सिर्फ इनिशियल कंडीशन एक्स्ट्रा आ गई है ना, इसीलिए तो ये काम किया है सर। तो सर मैं वही कह रहा था, ऊपर जब आपने रेड रेड इक्वेशन लिखी है तो उसमें एस स्क्वायर वाई एस है तो नीचे वाली इक्वेशन बन ही नहीं सकती ना, क्योंकि ऊपर वाली में तो वो इनिशियल कंडीशंस ही मिसिंग थी। मेरा बेटा तो यही तो मोटिवेशन, यही तो मैं पिछले दो दिनों से समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ कि बेटा ट्रांसफर फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है। ट्रांसफर फंक्शन की डेफिनेशन है वाई एफ एस ओवर आर एफ एस विद ऑल द इनिशियल कंडीशंस इक्वल टू जीरो। हाँ ना तो बोल दो। यस सर वो तो है, लेकिन ये स्टेप सर वहाँ पे फिर आप लिख देते इनिशियल कंडीशन उसके साथ ही। चले आप बोले कहाँ पे लिखते हैं, आपको ये गिवन है सर, वही ये गिवन है आपको। अब मैं मुझे बताएं, मैं मुझे वाई जीरो इनपुट रिस्पांस फाइंड आउट करना है, आप मुझे सजेस्ट करें मैं क्या करूं। सर मैं ये कहना चाह रहा हूं कि रेड रेड इक्वेशन की नीचे वाली इक्वेशन है, ये स्टेप करना जरूरी है, करना ये करना जरूरी है स्टेप। भाई आप ना करें, मैं तो सिर्फ आपको इस प्रोसेस में से गुजार के लेके जा रहा हूं सो दैट कि आप कन्विंस हो जाएं कि ये इनिशियल कंडीशंस कहां से आई हैं। मुझे रिस्टोर करनी है ना अपनी इनिशियल कंडीशंस, क्योंकि जब मैं ट्रांसफर फंक्शन लिख रहा था उस वक्त मैंने ये इनिशियल कंडीशन जीरो कर दी थी, अब मुझे दोबारा रिस्टोर करना है सो दैट कि मैं जीरो स्टेट रिस्पांस को और जीरो इनपुट रिस्पांस को इंडिपेंडेंटली केटर कर सकूं। सो अगर आप इसको देखें तो एस माइनस फाइव डिवाइडेड बाय एस स्क्वायर प्लस थ्री एस प्लस टू इंटू आर एफ एस, सो दैट्स व्हाट, दैट्स योर जीरो स्टेट रिस्पांस, ये आप पहले कर चुके हैं, ये देखिए आपने यहां पर यह चीज देख ली है, ये जीरो स्टेट रिस्पॉन्स है, ये आर एफ एस इधर चला गया है तो ये आपके पास वन ओवर एस टर्म जो है ये आ गई है, ठीक। तो अब जो आपका जीरो इनपुट रिस्पांस है वो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव वाई एफ जीरो माइनस वाई, इट इज फाइव और एस, इट इज एस वाई एफ जीरो माइनस वाई डैश एफ जीरो माइनस थ्री वाई एफ जीरो प्लस आर एफ जीरो and that's divided by the characteristic polynomial and that's your
जीरो इनपुट रिस्पॉन्स. गॉट इट? यस सर. कन्विंस हो या अभी तक डाउट्स हैं दिमाग में? यस सर, वही लग रहा था कि अननेसेसरी स्टेप है, लेकिन वो समझ आ गया कि आप कह रहे थे कि मतलब कि वो रिस्टोर करने के लिए जरूरी है ना. वो रिस्टोर करने के लिए जरूरी है क्योंकि मुझे इनिशियल कंडीशंस को अब देखना है. जीरो इनपुट रिस्पांस देख रहा हूं तो मुझे ये देखना पड़ेगा, मेरी मजबूरी है. ठीक है? ठीक है सर. ओके, सो फाइनली व्हाट विल हैपन? अब अगर मैं जीरो इनपुट रिस्पांस देख रहा हूं तो मुझे अपनी इनिशियल कंडीशंस भी पता चलनी चाहिए कि वो क्या है. अच्छा, यहां पे एक गलती है. इट इज वाई डॉट कर लें इसको. दिस इज वाई डॉट ऑफ जीरो या वाई दैट्स इक्वल टू फोर. एक ही चीज है. ओके, सो व्हाट विल हैपन जीरो इनपुट रिस्पांस के लिए? That would be equal to minus 3s, just putting the values, plus 4, minus 9, plus 0, divided by s square plus 3s plus 2. Now that's your zero input response. ठीक है? Yes, sir. Minus 3s minus 5, divided by s plus 1. S plus 2, and again you will be doing A over S plus 1 plus B over S plus 2. So yahan pe A aur B ki aap values jo hai wo find out karenge, and as a result of that aapka jo A hai wo minus 2 hai aur B ki value jo hai that's equal to minus 1. So Y 0 input of S you will be getting as minus 2 over S plus 1 minus 1 over S plus 2. और अगर आप इंटरेस्टेड हैं टाइम डोमेन में जीरो इनपुट रिस्पांस का, तो वो क्या हो जाएगा? माइनस 2 e रेज टू पावर माइनस t माइनस e रेज टू पावर माइनस 2t. सो दैट्स योर जीरो इनपुट रिस्पांस. एनी क्वेश्चंस? एनी कंफ्यूजंस? नो सर. ओके, नाउ You know the complete response. अब आपका complete response क्या है? Zero input response plus zero state response. Y of s that would be equal to y of zero state response plus y zero input response, and that's equal to s minus 5 divided by s s plus 1 s plus 2 plus minus 3s minus 5 divided by s plus 1 and s plus 2. And when you solve it, you will be getting, of course, the polynomial you will be getting will be s plus 1, s plus 2. LCM liya hai jab aapne, to final result jo aapke paas aa raha hai wo hai minus 3s square minus 4s minus 5. Again, a process of partial fraction. And finally, A ki value jo hai aapke paas, that is minus 5 over 2. B jo hai, that is equal to 4. And C jo hai, that's equal to minus 9 over 2. So finally, aapka jo response banega, Y of S, that's equal to minus 5 over 2 S plus 4 over S plus 1. Minus 9 over 2 s plus 2. Now you will tell me which section is the forced response and which one is the natural response. Minus 5 over 2 s is the forced response and the remaining is the natural. Good job. So that's my forced response portion. And this portion is associated with the natural response, and some of the books are saying this as free response based on the initial conditions only.
ठीक है, जीरो इनपुट कंपोनेंट को अगर आप देखें, दिस इज जीरो इनपुट कंपोनेंट, दैट्स डायरेक्टली लिंक्ड विद दिस बिकॉज यू कैन सी फ्रॉम हियर एस प्लस वन, एस प्लस टू, एस प्लस वन एंड एस प्लस टू। और जो आपका ये वाला पोर्शन है ये दोनों तरफ मौजूद है, यानी इसमें भी आप कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा है और इसमें भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, जीरो स्टेट कंपोनेंट। ठीक हो गया जी। सो दिस वाज जीरो स्टेट कंपोनेंट एंड जीरो इनपुट कंपोनेंट, नेचुरल रिस्पॉन्स, फोर्स रिस्पॉन्स। लेट्स मूव फॉरवर्ड। अच्छा, नाउ मैं इसी चीज को द जीरो स्टेट एंड द जीरो इनपुट कंपोनेंट्स आई विल बी सीइंग इट इन रिलेशन टू द ट्रांसफर फंक्शन इन अ मोर जनरलाइज्ड वे। ये जो आपने बात की ना कि हम इस प्रोसेस में से क्यों गुजर रहे हैं, प्रोबेबली यू विल बी एबल टू अप्रिशिएट दिस आफ्टर डूइंग दीज एग्जाम्पल्स इन अ बेटर वे। सपोज आपके पास जनरलाइज टर्म में ये एक ट्रांसफर फंक्शन जो है वो मौजूद है, ठीक है, टी एफ एस इज इक्वल टू जनरलाइज है बी एम ऑफ बी सबस्क्रिप्ट एम एस रेस टू पार एम प्लस बी एम माइनस वन एस एफ एस रेस टू पार एम माइनस वन एंड फाइनली यू आर रीचिंग टू बी नॉट। सिमिलरली डिनोमिनेटर में आपके पास है ए एन एस रेस टू पार एन प्लस ए एन माइनस वन एस रेस टू पार एम एन माइनस वन एंड यू आर रीचिंग टू ए नॉट एंड एन इज ग्रेटर देन एम बिकॉज दैट्स अ जनरलाइज एक्सप्रेशन है। अब अगर आप इसका डिफरेंशियल इक्वेशन लेते हैं तो यू विल एंड अप विद दिस थिंग। ठीक, अब आपके पास असल में आपने क्या किया है, आपने किया वाई एफ एस डिवाइडेड बाय आर एफ एस दैट्स इक्वल टू दिस एंड देन वाई एफ एस के साथ आपके पास ये टर्म्स मल्टीप्लाई हो रही हैं, आर एफ एस के साथ ये टर्म मल्टीप्लाई हो रही हैं, सो ए एन एस रेस टू पार एन इसका जब आप डेरिवेटिव लेंगे तो दैट इज ए एन डी एन वाई डिवाइडेड बाई डी टी रेस टू पार एन प्लस ए एन माइनस वन डी रेस टू पार एन माइनस वन वाई डिवाइड बाई डी टी रेस टू पार एन माइनस वाई एंड फाइनली फॉर दिस यू विल बी गेटिंग ए नॉट वाई। सो दीज आर द डिफरेंशिएशन ऑफ दिस पोर्शन एंड देन फाइनली यू विल बी गेटिंग डिफरेंशिएशन ऑफ दिस न्यूमरेटर पोर्शन हेयर एज वेल। यहाँ पे कोई क्वेश्चन आपको अगर कोई हो तो आप बताएं। एग्जाम्पल्स में हम पहले ये कर चुके हैं बट नाउ वी आर सीइंग इट in a more generalized fashion. Any questions, beta? No, sir. And why we are doing it? We are doing it to restore initial conditions so that if a transfer function is given to us and we are interested in knowing the zero input response, जीरो इनपुट रिस्पॉन्स डिमांड्स के मेरे पास इनिशियल कंडीशंस की वैल्यू मुझे पता होनी चाहिए एंड ट्रांसफर फंक्शन इज नॉट गिविंग मी दिस वैल्यू बिकॉज आई हैव ऑलरेडी सपोज दैट इनिशियल कंडीशन जीरो हैं। सो इन ऑर्डर टू गेट दीज इनिशियल कंडीशंस बैक आई विल बी मूविंग इनटू इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्मेशन, आई विल बी गेटिंग डिफरेंशियल इक्वेशंस एंड देन आई विल बी सॉल्विंग दीज डिफरेंशियल इक्वेशंस इन दिस वे। अब देखिए डी एन डी रेस टू पार एन वाई डिवाइडेड बाई डी टी एन, अब ये क्या हो गया आपके पास, अब ये आपने इनिशियल कंडीशन रिस्टोर कर ली है आपने, इसी तरह से इस टर्म में इनिशियल कंडीशन आपने रिस्टोर कर ली एंड फाइनली इन एवरी टर्म जो आप कर रहे थे, ठीक है। सो अल्टीमेटली आपके पास क्या सिचुएशन हो जाएगी, आपके पास टर्म्स हैं ए एन एस रेस टू पार एन प्लस ए एन माइनस वन एस रेस टू पार एन माइनस वन, सो दीज आर द टर्म्स वाई एफ एस, ये वाली टर्म्स हैं, ये वही वाली टर्म्स हैं जो ट्रांसफर फंक्शन से आ रही हैं, प्लस देर आर टर्म्स विच आर एसोसिएटेड विद द इनिशियल कंडीशंस, ये इनके साथ एसोसिएटेड हैं, सो दीज आर द टर्म्स देयर। सो फाइनली नाउ दिस इज द सिचुएशन, सो वाई एफ एस इज इक्वल टू टी एफ एस आर एफ एस विच इज द जीरो स्टेट कंपोनेंट plus the polynomial in S with coefficients depending on the initial conditions divided by the characteristic polynomial. So this is your characteristic polynomial. And that's the complete response. Y of S complete, zero state component, zero input component. You have done it in your examples. You have already done it. If you see this portion, so that's your zero state component. And that's the portion polynomial in S
which is associated with the zero condition divided by the characteristic polynomial. So that's the generalized expression you are getting here. Questions, please. जी बेटा एनी क्वेश्चन दोस्त नो क्वेश्चन सर ओके ये जो फीमेल स्टूडेंट थी इनका नाम क्या है सर ईशा ईशा बेटा जरा रिवाइज करें हमने ये जो प्रोसेस किया है इसकी वजह क्या है हम क्यों कर रहे हैं ऐसा सर कंप्लीट रिस्पांस फाइंड आउट करने के लिए बेसिकली कि हम जब अपना नेचुरल रिस्पांस फाइंड आउट करते हैं तो उसमें जो हमारे पास डिनोमिनेटर होता है वो ऑलवेज कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल होता है और ये उसका एक जर्नलाइज्ड फॉर्म है एनी अदर पर्सन एनी अदर वॉलंटियर हु कैन रीशेप इसको जरा पॉलिश कर दे इस आंसर को जो ईशा ने दिया है सर क्वेश्चन ये है ना कि ये सर ने बोला तो सही है आपका नाम क्या है सर हाजिक क्या हाजिक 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 बेटा चले मैं इसको दोबारा रिपीट कर देता हूँ वंस अ ट्रांसफर फंक्शन इज गिवन टू यू एंड यू आर इंटरेस्टेड इन नोइंग the natural and the forced response main bilkul end ki baat kar raha hu natural and the forced response you know that you will be requiring a complete response and the complete response requires that you have the zero state component and the zero input component for a transfer given transfer function it's very simple to get the zero state component but for zero input component you need the terms which are associated with the initial conditions but the transfer function already has assumed by getting the transfer function we have already assumed that the initial conditions were zero so in order to restore those initial conditions you will be transforming that transfer function into the inverse laplace domain mein aap chale jayenge aap differential equation find out kar lenge and from those differential equation again moving to the laplace domain you will be restoring your initial conditions and then you will be getting the transfer function term yeah zero state component and the terms associated with the initial conditions divided by the characteristic polynomial which is your zero input component so in this way you can by using yfs I mean transfer function you can get the complete response and from this complete response by combining all these things you will be moving to natural response and forced response ठीक होगी बात जी सर ओके ग्रेट ओके दिस इज अ ग्रेट थिंग नाउ अच्छा ये जो ट्रांसफर फंक्शन आप देख रहे होते हैं अभी मेरा ख्याल है आपके एग्जाम में भी था अदरवाइज सिंडिकेट सी और सिंडिकेट बी के जो एग्जाम थे डीएसपी के उसमें मैंने एक पोर्शन जो है वो इस चीज से एसोसिएटेड दिया था दैट वंस यू आर गिवन द जी प्लेन पोल्स एंड जीरोज you should be aware how the system time response will be so in fact hota kya hai ki different partial fraction terms jo hain jo aapke paas transfer function mein hoti hain they are contributing somehow to your time response so let's see ye aapke paas ek laplace domain mein s plane mein aapke paas ye ek pole placed hai at the origin आर यू कन्विंस्ड कि इसका जो टाइम डोमेन फंक्शन है वो ये होगा अगर आप कंफ्यूज हैं तो प्लीज आस्क आप एग्री करते हैं इससे यस सर एग्री करते हैं क्यों एग्री करते हैं मैं एग्री नहीं करता मुझे कन्विंस करिए सर क्योंकि अभी हमने देखा है कि ये जो है
ये जो है पोल ओरिजिन के ऊपर है, यानी कि जीरो वन ओवर एस इसका वो बनेगा, और जब इसका लेप्लास इन्वर्स लेंगे तो वो यू ऑफ टी हमारे पास आता है। जबरदस्त। तो इस बात का मतलब ये है कि इसका जो ट्रांसफर फंक्शन के कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो ट्रांसफर फंक्शन जो है इसका वो है वन ओवर एस, ठीक, और वन ओवर एस का स्टेप फंक्शन है विच इज शोन हेयर। और अगर आप चलें वो बाद में बाकी डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, इसके बारे में बताइए, आर यू कन्विंस्ड कि इसका इस तरह से ऑसिलेटरी बिहेवियर होना चाहिए? जी सर, बिकॉज ये एस स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बन जाएगा, और सर वो हमारे पास, हमने जब उसका इन्वर्स लेंगे तो सर वो हमारे पास साइनोसाइडल बन जाएगा। सर वो क्यों बन गया साइनोसाइडल? सर वो एस ओवर एस स्क्वायर माइनस ओमेगा स्क्वायर वाली फॉर्म में आ जाएगा, तो दैट इज द इन्वर्स ऑफ कॉस फंक्शन। इट इज इनफैक्ट एस ओवर एस प्लस बी स्क्वायर, यस, बिकॉज इट इज एस ओवर एस प्लस जे बी। और दूसरे तरीके से इसे, आपकी बात ठीक है, कोसाइन की टर्म्स बन जाएंगी ट्रांसफर फंक्शन में, बट अच्छा चले, मैं ये कहता हूँ कि ये जो फ्रीक्वेंसी है, इनफैक्ट बी जो है ना, ये ओमेगा है, ठीक है, आपकी बुक में बी जो है वो ओमेगा है, जे ओमेगा एक्सिस पे बी है। मैं चाहता हूँ कि ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये जो आपको नजर आ रही है, अगर इस तरह की सिचुएशन हो, क्या करना पड़ेगा मुझे ट्रांसफर फंक्शन पे, इधर एस प्लेन में मुझे क्या करना पड़ेगा? मैंने फ्रीक्वेंसी बढ़ा दिया, यूं समझ लीजिए, चले मैं यूं कह देता हूं, ऑसिलेशंस जो है मैं ज्यादा कर रहा हूं। जी क्या हो रहा है एस प्लेन में, क्या हो रहा है सर? बी का, बी और नेगेटिव बी का डिफरेंस इंक्रीज हो जाएगा ओरिजिन से। बी और नेगेटिव, देखिए ये जे ओमेगा एक्सिस है आपका, ठीक है, और इस बात की इंडिकेशन ये है कि जैसे ही ये, अच्छा ये ऊपर गया है, ये जैसे जैसे बी बढ़ता चला जाएगा आपकी फ्रीक्वेंसी, इनफैक्ट इट्स ओमेगा, तो ये बढ़ती चली जा रही है, एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट यहाँ पे आपको ऑसिलेशन जो है वो ज्यादा नजर आएगी। चलें एक चीज, लेकिन व्हाई दे आर प्रेजेंट एज कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट फॉर्मेट, क्या वजह है ये? जी ऐसा भी तो हो सकता था, यहां पोल रखने की क्या जरूरत पेश आई है, क्या वजह है ये? यू हैव सीन इट इन योर डीएसपी कोर्स एज वेल, स्टेबिलिटी, सिस्टम स्टेबिलिटी। कोई और साहब? Why you want to place complex conjugate? दूसरा ये है कि B आपका एक complex number है, तो इस वजह से complex conjugate pairs में आते हैं। क्यों आते हैं? You are absolutely right. क्यों आते हैं? Sir, क्योंकि phase zero है इसका। अगर फर्ज किया, चलें आपको ज्यादा familiarity इस वक्त जो है अगर Z domain से है, तो मैं ये pole लेके चल रहा था Z domain में। क्यों कर रहा था मैं ये काम? मैं कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट क्यों कर रहा था? यानी रियल पोल तो सिंगल हो सकता है, लेकिन जैसे ही मैं रियल एक्सेस से ऊपर उठता हूं, मैं कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट पेयर की तरफ जाता हूं। व्हाट वाज द रीजन? टू हैव रियल कोएफिशिएंट्स इन माय डिफरेंस इक्वेशन। देखिए बेटा, इसका जो ट्रांसफर फंक्शन बनेगा, सपोज सम कांस्टेंट डिवाइडेड बाय, इधर हम बात कर रहे हैं एस जी माइनस आर जे थीटा, आर एक्सपोनेंशियल जे थीटा, एंड जी माइनस आर एक्सपोनेंशियल माइनस जे थीटा, एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट आपका ट्रांसफर फंक्शन का जो डिनोमिनेटर होगा दैट वुड बी जी स्क्वेयर माइनस टू आर कोसाइन थीटा जी प्लस आर स्क्वेयर, तो ये आपके पास बन जाएगा। सो These are all real coefficients. ये भी real है, यहाँ पे one जो है वो भी real है, और r square भी real है. So अगर मैं इसको इसको complex conjugate pair में नहीं रखता हूँ, तो in that case my coefficients will be complex. So that's the main motivation of having complex conjugate pairs
both in z domain and s domain to make your differential equation or difference equation coefficients jo hain unko real rakhne ke liye, real arithmetic introduce karane ke liye, aur aapko ye karna padta hai. Aur agar frequency domain ke context mein baat kare to because of this jo aapka hai symmetry maintain karne ke liye you have to have this complex conjugate pair. Have I explained the reason? जनाब यस नो मे बी कुछ तो बोले यस ओके नाउ व्हाट अबाउट दिस वन पोल ऑन द लेफ्ट हैंड साइड योर फंक्शन इज डिकेइंग के ई रेज टू पावर माइनस ई माइनस ए टी सो ए इज सम नंबर सो जैसे जैसे अगर पोल इस तरफ लेफ्ट साइड पे पड़ा हुआ है तो फॉर एनी पॉजिटिव नंबर ए आपके पास जो है वो फंक्शन जो है वो डिकेइंग होगा सिमिलरली अगर पोल जो है वो राइट साइड पे पड़ा हुआ है इन दैट केस के ई रेज़ टू पावर एटी एंड द फंक्शन विल बी इंक्रीजिंग इन टाइम डोमेन इट्स जस्ट लाइक के पोल जो है अगर जी डोमेन में देखें तो अगर पोल यूनिट सर्कल से बाहर पड़ा हुआ था तो दैट वाज इंक्रीजिंग फंक्शन था और अगर पोल जो है और सिस्टम आपका स्टेबल था और अगर पोल जो है सिस्टम अनस्टेबल था इस केस में और यहाँ पे टाइम फंक्शन क्या होगा आपका ये डिकेइंग फंक्शन होगा तो सिमिलर थिंग्स आर हैपनिंग हेयर एज वेल कि अगर पोल जो है वो लेफ्ट हैंड प्लेन में है तो इन दैट केस लेफ्ट साइड पे है तो इन दैट केस दैट्स अ डिकेइंग फंक्शन और अगर आपका राइट प्लेन में है तो आपका इंक्रीजिंग फंक्शन है सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा बाद में स्टेबिलिटी के कॉन्टेक्स्ट में बाद में बात कर लेते हैं सिमिलरली हियर ये देखिए जैसे ही आपका फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट इंट्रोड्यूस हुआ है कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट पेयर आ गए यहां पे आपको कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट की जरूरत नहीं पड़ी बिकॉज यू आर ऑन द रियल एक्सिस ओमेगा इज इक्वल टू जीरो की बात हो रही थी यहां पे भी ओमेगा इज इक्वल टू जीरो की बात हो रही थी लेकिन जैसे ही आप इमेजिनरी एक्सिस पे गए हैं सो इस बात का मतलब है यू हैव अ नॉन जीरो angular frequency and as a result of that you will be introducing a complex conjugate pair of that left side pe hai to decaying hai aur oscillations kis wajah se hain system mein because of this frequency isi tarah se right hand side pe hai to increasing hai aur frequency ye jo oscillations aapko nazar aa rahi hain that is because of the non zero frequency convinced or not yes sir Yes, sir. Similarly, if you have a double pole, in that case the function is increasing. और अगर आपके पास double pole on the imaginary axis हैं, तो इस बात का मतलब है कि again you are increasing. आपका जो function है वो increasing है. Oscillations आपको नजर आ रही हैं because of this non-zero angular frequency. Double pole on the left-hand side again decreasing. फंक्शन है आपका और डबल पोल ऑन द राइट हैंड साइड दैट वुड बी योर इंक्रीजिंग फंक्शन ओके नाउ स्टेबिलिटी को मैं भी टच नहीं करता हूं आई लीव इट हियर एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस ये जो रिस्पॉन्सेस हमने देखे हैं और उनका टाइम ट्रांसफर फंक्शन के साथ जो एसोसिएशन है टाइम रिस्पॉन्स की इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन अगर आपके दिमाग में आ रहा है तो प्लीज आस्क सर ये सेकंड लास्ट वाला काइंडली एक्सप्लेन करते हैं जो आपने किए ये वाला सर ये दोनों कौन सा वाला यही वाला यस सर बोथ ऑफ दीज जो टॉप और बॉटम पे जी जी तो ये आपका जब ये पोल आपके पास सिंगल पोल था जब आपके पास सिंगल पोल पड़ा हुआ था तो इन दैट केस क्या सिचुएशन थी द रिस्पॉन्स वॉज समथिंग लाइक दैट जब आप यहां पे डबल पोल ला रहे हैं सो एज अ रिजल्ट ऑफ दैट वी आर सीइंग कि आपका रिस्पॉन्स जो है वो इस तरह से ऊपर जा रहा है इंक्रीजिंग फंक्शन होगा डबल पोल जो है ना इंटेंसीफाई कर रहा है सिचुएशन को एंड दैट्स योर रैंप आ जाएगा ना वन ओवर एस स्क्वेयर वाली टर्म आ जाएगी यही है ना ट्रांसफर फंक्शन क्या बन रहा है इसका
यस सर यही बन रहा है। दैट इज इक्वल टू टी, यू ऑफ टी साथ लगा दे, ठीक है। सो एज अ रिजल्ट ऑफ दैट आपका रैंप बन गया। सिमिलरली डबल पोल अगर आप लेके जाते हैं इधर इमेजिनरी एक्सिस पे, तो ऑफ कोर्स इंक्रीजिंग जो राइजिंग फंक्शन है वो तो होगा, और ऑसिलेशंस कहां से आ रही हैं? ऑसिलेशन नॉन जीरो फ्रीक्वेंसी की वजह से आ रही हैं। जब भी आप इमेजिनरी एक्सिस, आप रियल एक्सिस से ऊपर उठे हैं, जब भी आप इस रियल एक्सिस से ऊपर उठेंगे, इसका मतलब है आपके पास नॉन जीरो फ्रीक्वेंसी जो है वो मौजूद है। नॉन जीरो फ्रीक्वेंसी टाइम डोमेन में किस तरह से नजर आएगी? ऑसिलेशन की फॉर्म में नजर आएगी। और नॉन जीरो फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी डोमेन में किस तरह से नजर आएगी? देयर विल बी सम कंटेंट ऑन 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 कुछ चीज आपके पास पड़ी हुई होगी। ये फ्रीक्वेंसी डोमेन की मैं बात कर रहा हूं, ओमेगा एक्सिस की मैं बात कर रहा हूं। दिस इज ओमेगा, दैट्स एच एफ ओमेगा कंटेंट्स की बात अगर मैं बात कर रहा हूं। इन दैट केस यू विल बी हैविंग सम नॉन जीरो कंटेंट रिलेटेड टू दैट फ्रीक्वेंसी, बट टाइम डोमेन में जो टाइम सिग्नल है दैट वुड बी शोइंग यू द ऑसिलेशंस, बिकॉज़ फ्रीक्वेंसी इज इन फैक्ट द ऑसिलेशंस इन टाइम डोमेन। क्लियर है बेटा ये बात? सर वो पिछली स्लाइड दोबारा दिखा देंगे सर? जी सर। ठीक है सर, ठीक है बेटा, इसको फिर यहीं रोक देते हैं। जी बोले, दोनों पोल जीरो पे पड़े हैं ऊपर वाली इक्वेशन में? जी दोनों पोल जीरो पे पड़े हुए हैं। डबल रूट, डबल पोल या डबल रूट एट एस इज इक्वल टू जीरो, एंड दैट्स व्हाई एस इज इक्वल टू जीरो पे हैं। सो दैट्स व्हाई यू आर नॉट सीइंग एनी फ्रीक्वेंसी, एनी ऑसिलेशंस हियर। रिस्पॉन्स आपका स्ट्रेट है, रैंप फंक्शन है, बट हियर बिकॉज आपका जो नॉन जीरो एंगुलर वेलोसिटी आपने एंगुलर फ्रीक्वेंसी इंट्रोड्यूस की है, तो एज अ रिजल्ट ऑफ दैट आपके पास ऑसिलेशंस आ रही हैं। बट राइजिंग किस वजह से? इस डबल पोल की वजह से। अगर यहाँ पे सिंगल पोल था तो क्या सिचुएशन थी? सर सिंपल साइनोसॉइड होती। सिंपल साइनोसॉइड है, एज यू हैव सीन इट सिंगल पोल की सिंपल साइनोसॉइड है, एंड द फ्रीक्वेंसी इज एसोसिएटेड विद द फ्रीक्वेंसी, द वैल्यू ऑफ बी जो वाई एक्सिस पे आपके पास जी ओमेगा एक्सिस पे है। तो जैसे जैसे बी बढ़ता चला जाएगा, 2π/b वेवलेंथ जो है आपकी वो छोटी होती चली जाएगी और आपकी ऑसिलेशंस बढ़ती चली जाएगी। ठीक है बेटा। सर जी बोले। सर जिसमें सेंटर पे दो जीरोस पड़े थे उस वाली स्लाइड पे काइंडली जाइएगा। जी बोले। जी आ गया बेटा, बोले। सर इसके अंदर अगर हम डायग्राम में देखेंगे जो टॉप पे है, तो इसके अंदर अगर हमारे पास सेंटर पे दोनों जीरोस नहीं, एक राइट पे एक लेफ्ट पे, तो हमारे पास दो एक्सपोनेंशियल्स आ रहे हैं, उसकी हम प्लॉटिंग कैसे करेंगे? अभी तो हम वो आ जाएगा वक्त, अभी तो मैं सिर्फ ये जो टिपिकल प्लॉट्स थे उनको आप देख लें, बाकी बाद में हम कर लेंगे। प्रोबेबली यू आर आस्किंग अबाउट दिस थिंग, यहाँ पे एक पोल है और यहाँ पे एक पोल है। यस सर। हाँ तो कर लेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। राइट नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट दीज स्पेशल रिस्पॉन्सेज, आप इनको इनके बारे में देख लें। राइट सर। ठीक है, वो स्टेबिलिटी के कॉन्टेक्स्ट में आएंगे तो हम डिटेल में दोबारा इनको देखेंगे, बट राइट नाउ आई जस्ट वॉन्टेड टू गिव यू अ कर्टन रेजर काइंड ऑफ थिंग के किस तरह से रिस्पॉन्स जो है वो बिहेव करते हैं आपके ट्रांसफर फंक्शन के एसोसिएशन में। ऑल राइट सर। ओके सर, ये बुक का हम कौन सा अभी सेक्शन कवर कर रहे हैं सर? चैप्टर 1 में ही है। राइट सर। ओके जेंटलमैन, थैंक यू वेरी मच। अटेंडेंस लिस्ट मैंने डाउनलोड कर ली है।